लाल लाल लाल। दुश्मन आ गए। अरे हमारा बाप दिन भर पबजी ही खेलेगा भैया। लेफ्ट ऑल हो गए। पबजी के अलावा मेरे पास कोनो काम थोड़ी ना है। देख लो इस लड़के को, अभी तक ये जिम कर रहा है घर में। तुमको दूध लेने के लिए बोला था। अरे हमसे ना कहो। क्या बताएं, इतना हरामजादा लड़का पैदा की हूँ, एक भी बात नहीं सुनता हमारी। बड़ा वो भी एक जमाना हुआ करता था जब हम ऐसे वक्त का इंतजार करते थे। अरे उसको उधर से पकड़ो। और ये दिन हम पबजी खेला करते हैं, वो ज्ञान पेला करते हैं। एक जने गए हैं नौकरी पे, भी वो आ जाएंगे खाना बना के दो। ये नहीं कि बॉडी बना ले। पता नहीं इसको क्या मजा मिलता है। लूडो, वो आजकल वो कौन आया, वो जो आदमी एक दौड़ता रहता है बंदूक लेके, पबजी। हाँ पबजी। अरे ऐसा बाप होने से तो अच्छा है कि बाप ही ना हो। जब देखो हमसे ज्यादा तो रंगीन मिजाज हमारे बाप के हैं। लड़का ने निशाचर पैदा किया, निशाचर। अरे बेटा ये बाबूजी के ना बचपन से आदत है। हमारी तो किस्मत ही फूटी थी जो ऐसा लड़का पैदा हुआ। हर समय जो है हमारे बारे में उल्टा सीधा बचपन से मारते थे हमको। यस सर, करेक्ट करता हूँ। डेफिनेटली सर, बस 2 मिनट में करके देता हूँ। बस ये कॉल करने के बाद आपको ही भेजूंगा। ठीक है सर। मर तो नहीं गया। ये आदमी तो इतना चंडाल है कि जैसे ही कोट पहन के बैठा रहता है, जैसे ही फोन ऑफिस से आता है तुरंत यस सर, नो सर, यस सर, यस डेफिनेटली सर। अब तुरंत पबजी खेलना चालू। 40-45 साल का आदमी हो गया है। ले पबजी, दिन रात पबजी, लूडो किंग पबजी। सरदर्द करा दिया इसने घर में। फिर हम भी डिसाइड कर लिया कि हम इनके मन का एक को काम नहीं करूंगा। अरे बाप नहीं है, पाप है पाप। पैसा मांगो तो हमेशा बस एक डायलॉग, मैं बाप नहीं टकसाल हूँ, हाथ डालो पैसा निकाल लो। अरे चाय खत्म हो गई, 1 कप चाय हो तो और देके जाओ। कोई लाइफ ही नहीं है। अभी हमारे लाड गवर्नर आएंगे, मम्मी खाना दे दो, क्या बनाया है। बाहर गान मस्ती नहीं, चलो बाहर निकलो बाहर। Mom, I promise that was just normal cold, nothing else. Out. पापा आप क्यों नहीं समझाते? निकल लौड़े। क्वारंटाइन कर लो, जाओ। Why you are doing all these things? अरे भेजो इसको। लोमो, अपने भाई को संडास जाने के लिए चप्पल लेके आओ। और क्वारंटाइन में रहेगा तो उसको चप्पल कौन ला के देगा? पहली टिकट निकाल और भाग उधर। काय